अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, सब कैसे हो? उम्मीद करते हैं सब ठीक होंगे। आज की रेसिपी है अरबी की। अच्छा, सबसे पहले मैंने एक बोल लिया जिसके अंदर मैंने अरबी डाली है, ठीक है। फिर मैंने 1 स्पून नमक लिया है और हाफ़ गिलास पानी डाल के इसको डिप करके 15 से 20 मिनट के लिए रख देंगे। ऐसे अगर आपने पानी नहीं डालना तो इसकी जगह आप आटा भी डाल सकते हैं, गंदम का आटा। फिर मैंने 2 टमाटर लिए, 3 हरी मिर्च ली हैं, थोड़ा सा लहसुन लिया है और 2 इंच का अदरक का टुकड़ा लिया है। फिर मैंने 1 कप ऑयल लिया है, थोड़ा सा गर्म होने के लिए रखा है। फिर मैं इसके अंदर अरबी डाल दिया। अरबी को अब इतना फ्राई नहीं करना, बस लाइट ब्राउन करना। अब मैं यहाँ पे मेरी अरबी ब्राउन हो गई है। अब मैं इसको निकाल दूँगी एक बाउल में। चले जी, आप उतनी देर जाए, आप मेरी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड कमेंट करें और मेरी वीडियो को पूरा देखा करें। फिर मैंने 4 मीडियम प्याज लिए हैं, उसको मैंने चॉप किया है और उसी आल में डाल दूँगी। अब इसको हमने इतना ब्राउन नहीं करना, सिर्फ इसकी स्मेल ख़त्म करनी है और इसको पकाना है, ठीक है। साथ साथ देखिए मैं हिलाती जा रही हूँ और मिक्स करती जा रही हूँ। अच्छा, फिर मैं इसको 2 मिनट के लिए ना कवर करके रख दूँगी। चलिए जी, यहाँ पे मैंने देखा तो हो गया था प्याज लाइट ब्राउन। फिर मैंने लहसुन और अदरक का पेस्ट डाला है 1.5 स्पून। उतनी देर ये इसकी स्मेल ख़त्म होती है, लाइट ब्राउन होता है, उतनी देर मैं टमाटर 2 लिए हैं, वो काट कर इसके अंदर डालने हैं। फिर 2 ही हरी मिर्च लूँगी, ठीक है, वो भी काट के इसके अंदर डालूँगी। फिर हाफ़ स्पून मैंने हल्दी ली है और 1 स्पून मैंने नमक लिया है। 1 स्पून ही मैंने रेड चिली पाउडर लिया। अब इसको मिक्स करेंगे अच्छी तरह से और इतना भूनेंगे कि इसका ऑयल लैदा हो जाए, ठीक है, और मसाला लैदा हो जाए। चलिए, जब इसके अंदर डालेंगे 4 से 5 दही के स्पून। दही को अच्छी तरह मैंने फेंट लिया था। फिर इसको मैं 3 से 4 मिनट इसको कवर करके रख दूँगी। अब देखिए मसाला मेरा इतना माशाल्लाह प्यारा रेडी हो गया था। फिर मैंने इसके अंदर अरबी डाल ली। फिर हमने इसको 2 से 3 मिनट भूनना है। फिर इसके अंदर हम डालेंगे काली मिर्च हाफ़ स्पून। इसके अंदर हमने पानी नहीं डालना। 10 मिनट हमने हल्की आंच पे रखना है इसको, ठीक है। यहाँ पे देखिए हमारे 10 मिनट हो गए थे। फिर मैंने एक बोल लिया, में निकालते हैं हम मसाले वाली अरबी और इस देखने इसकी फाइनल लुक क्या होती है। फिर मैंने इसके अंदर एक लेमन निचोड़ा है और धनिया और हरी मिर्च से गार्निश किया है। चलिए जी, मिलते हैं अगली वीडियो में अगली रेसिपी के साथ। उतनी देर के लिए अल्लाह हाफ़िज़।